हाउ मेनी फॉर्मुलेशंस डू यू हैव? सर मेरे पास ना वैसे चार हैं, दो जो हैं वो ऑलमोस्ट एक जैसे पेशेंट्स की हैं, दोनों साइकोसिस था और लूजनिंग बहुत ज्यादा थी तो वो ऑलमोस्ट दोनों एक जैसी हैं, और एक सब्सटेंस यूज वाला पेशेंट था और पर्सनालिटी ट्रेट्स थे, और एक जो है ना वो डिसोसिएटिव और डिप्रेसिव सिम्टम्स हैं। ओके, वी हैव कवर्ड विद डॉक्टर साहब, उन्होंने भी किया था प्रेजेंट, उनमें उसमें सब्सटेंस अब्यूज था और पर्सनालिटी इश्यूज थे, और दूसरा पेशेंट जो उन्होंने किया था उसमें डिसोसिएटिव ही था प्रॉबेबली, ठीक है। सो साइकोसिस नहीं हुआ पर्सनली स्पीकिंग, तो आई प्रेफर कि आप साइकोसिस प्रेजेंट कर लो। साइकोसिस प्रेजेंट हुआ था पहले? नहीं नहीं सर, ये दो ही केसेस हुए थे लास्ट टाइम। बस ठीक है, फिर आप साइकोसिस करें। ओके, नाउ व्हेन यू आर रेडी लेट मी नो, आई विल रिंग द बेल एंड यू स्टार्ट। करें शुरू? ठीक है सर। जी सर, 10 बज मेरे टाइम में 10:06 हुए। ओके, 7 मिनट। ओके, स्टार्ट नाउ। सर माय पेशेंट वाज मिस लाइबा, शी वाज 23 इयर्स ऑफ एज, अनमैरिड, मैट्रिकुलेट, A resident of Lahore, presented in psychiatric OPD about 5 days ago in a government psychiatric facility, accompanied by her sister, and she was brought against her will. All the information obtained was from the patient, and due to non-availability of the attendant at that time, during the interview, the patient's speech was monosyllabic mostly and monotonous. There was occasional loosening, and she was not oriented in time. And also, she did not make any eye contact during the whole interview. Therefore, I have my reservations regarding the validity of the information collected from her. According to the patient, her presenting complaint was this bizarre delusion that there was a plastic cannula and needle placed in her forearm by hospital staff several months ago when she was taken there after she jumped off the roof. She could not explain the reason for jumping, but did report that it caused her headache. Reportedly, her illness started about 4 years back. It has been continuous in nature, and symptoms have worsened over time. Her symptoms have included paranoid and bizarre delusions against the family, mostly decreased self-care, social isolation, and increased unprovoked anger. She denied any auditory hallucinations, and she did not report any mood symptoms or suicidal ideas or substance abuse. But she did report an event where she jumped off a roof willingly, but the details of the event were also not clarified by her due to loosening. She did not report any self-harm or any attempt to remove that said cannula from her arm. There have been no symptoms suggestive of anxiety, panic, phobias, obsession, PTSD reported. She also did not report any fever, diplopia, trauma. However, she said that there had been one episode of urinary incontinence at some point of time that she was able to pinpoint. After she was drowsy under the effect of some medications. She has not been able to continue her studies since the illness. Her family history revealed that she belongs to a lower middle class family, father being a school teacher and mother was a housewife. She is being third of the three siblings. She, however, denied any family history of psychiatric or medical illness like diabetes or hypertension. Her past history revealed that she has one previous admission in psychiatric facility, and she had previously used medication of which she was only able to recall the name of two medicines, aripiprazole and quetiapine. She was not able to recall the dosage or the time duration for which the drugs were taken. I tried to explore the personal history, psychosexual and premorbid personality of the patient. But no important or relevant information could be obtained as the patient was due to the patient's loosening. Her mental state examination revealed a young girl wearing shalwar kameez with her dupatta covering her forehead,
sitting comfortably in the chair, gazing downwards. She did not maintain eye contact even for once during the whole time of interview. There were no obvious involuntary movements observed. However, she kept sitting in the same posture during almost whole of the interview with very little movements. Her affect seemed flat. Her speech was monotonous. A thought block was observed at a few occasions. Her speech was low in volume and scanty. Her speech showed also loosening and circumstantiality. However, there was no flight of ideas. Her thought content was not explored completely, but she did report bizarre and paranoid delusions. No hallucinations were reported in any modality. She was attentive, but her concentration was not maintained. She could not recall, and she was not able to perform the serial 7 test or 3 or the days of the week backwards. Her memory was intact, but her abstract thinking and judgment was impaired, and she had no insight into her illness. Her general physical examination was generally unremarkable. There were no scar marks, cyanosis, pallor, or any other needle marks. Her CNS examination, as far as she could follow the commands, revealed that she had bilateral 5x5 power in both upper and lower limbs. Her reflexes were intact. There was no flexibility, tremors, ambivalence, stereotypy, or mannerism, echolalia, or ecopraxia. Rest of the systemic examination was also unremarkable. On the basis of above history and examination, my working diagnosis after ruling out any general medical condition and substance abuse would be schizophrenia. Points in favor regarding that the illness has been continuous in nature. There have been marked delusions. There has been decreased self-care. There is a socio-occupational decline, and the patient has lack of insight. Also, the use of antipsychotics previously also point towards the psychosis. I needed more information and detailed interview and collateral information regarding the predisposing, precipitating, and precipitating factors, the perpetuating factors. And I would manage the case by admitting the patient and giving the nursing staff the required instructions regarding the vital monitoring and input and output, and also keeping an eye on the patient's behavior. I would go for the physical investigations, complete blood count, LFTs, renal function, serum electrolytes, sugar levels, and urine complete examination to keep a baseline record of the patient before starting any pharmacological treatment. I would also go for a CT or EEG after detailed account and collateral information to rule out any brain parenchymal pathology. Her psychosocial investigations would include the detailed involvement of the family, detailed collateral information to confirm the diagnosis and the previous scores, and also the previous treatments that have been given to the patient. And after reviewing the previous record, which medications have been used and which doses, I would select the psychotropic or the antipsychotic accordingly. And I would use the relevant rating scales to document my prognosis as well as the improvement of the patient. And the prognosis depends. The short-term prognosis seems good as she's admitted in the hospital. She would be admitted in the hospital in a controlled environment where her compliance will be ensured. However, the long-term prognosis depends on a number of factors regarding the social support, compliance, and any comorbid physical conditions. Okay, that's it.
जी सर. ओके, टोटल ऑफ 10 मिनट्स, राइट. आई एम अगेन, ये इस अजम्पशन पे बेस्ड है कि आपने एग्जामिनर के सामने 45 मिनट में पेशेंट को असेस किया है. सो आपकी ये 10 मिनट की प्रेजेंटेशन इस चीज पे बेस्ड है. दोबारा से एक दफा फिर कह दूं कि होगा ये कि जब इम्तिहान के कमरा इम्तिहान के अंदर आप दाखिल होंगे, सो एंटर होते साथ ही आपको एक स्टेशन मिल जाएगा. उस स्टेशन पे पहुंचने के साथ व्हाट आई प्रेफर इज कि आप 2 कागज के टुकड़े लें, चाहे 1 कागज की बैक और फ्रंट साइड लें या 1-2 कागज लें, और उसके ऊपर हेडिंग्स लिख लें. एक तरफ आपने हेडिंग्स लिखनी है सारी, जैसे डेमोग्राफिक्स, प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स, हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट इलनेस, पास्ट हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री, पर्सनल हिस्ट्री, प्री मॉर्बिड पर्सनैलिटी, मेंटल स्टेट, फिजिकल एग्जामिनेशन. ये हेडिंग्स एक कागज की चिट पे रखें ताकि कोई चीज मिस ना हो. सुइसाइडलिटी, होमिसाइडलिटी, सब्सटेंस अब्यूज, जनरल मेडिकल कंडीशन, 4 चीजें इस तरफ लिखें, बाकी सारी चीजें इस तरफ लिखें. ये कागज अपने सामने रखें ताकि 45 मिनट जब आपने मरीज के साथ गुजारने हैं तो इनमें से कोई चीज मिस ना हो. सफे के दूसरी तरफ फॉर्मुलेशन के पॉइंट्स लिखें, उसमें फॉर्मुलेशन की इनिशिएशन लिखें, फिर आप उसकी मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन, फिर आपका डायग्नोसिस, वर्किंग डायग्नोसिस, डिफरेंशियल डायग्नोसिस, पॉइंट्स इन फेवर, पॉइंट्स अगेंस्ट, इथियोलॉजिकल फैक्टर्स, प्री डिस्पोजिंग, प्रेसिपिटेटिंग, मेंटेनिंग, बाल मैनेजमेंट, बायोसाइकोसोशल मैनेजमेंट, आखिर में प्रोग्नोसिस, ताकि फॉर्मुलेशन से कोई चीज मिस ना हो. कोशिश करें कमरा इम्तिहान में एंटर होने के बाद, ये आपको हार्डली 1 मिनट लगेगा अगर आप ये सफ़े पे सारी चीजें लिख लेंगे. मैं ये नहीं कहता कि हम ये चीजें भूल जाते हैं, हम याद रहती हैं, लेकिन क्योंकि कमरा इम्तिहान में एक टाइम बार्ड सिचुएशन है, सो आई डोंट वॉन्ट एनी वन ऑफ यू टू मिस एनी सिग्निफिकेंट हेडिंग. सो दिस इज इम्पोर्टेंट फॉर यू दैट यू शुड हैव दिस थिंग ऑन वन साइड ऑफ द पेज एंड फॉर्मुलेशन ऑन द अदर साइड ऑफ द पेज. सो जो हिस्ट्री आपने ले ली एग्जामिनर के सामने, उसमें आपने, मैंने ये अज्यूम किया कि सब्सटेंस अब्यूज, सुसाइडलिटी, होमिसाइडलिटी, जनरल मेडिकल कंडीशन देख ली, हिस्ट्री आपने एग्जामिनर के सामने पूरी ले ली. अब आ जाएं आपके पास, जब आप वहां से उठ के मेरे पास आए तो फॉर्मुलेशन वाली, जब कागज की पिछली वाली साइड वाला हिस्सा है, वो आपने मुझे पढ़ के सुनाना शुरू किया. शुरू में मुझे ऐसा लगा कि जैसे आप हिस्ट्री दोबारा सुनाना शुरू हो गई, थोड़ा सा उसमें टाइम आपने लगाया, तकरीबन 6 मिनट. सो जो आपकी शुरू के 2 पैराग्राफ्स हैं उसमें आपने 6 मिनट लगाए, ठीक है डॉक्टर साहब? 6 मिनट में पहले 2 पैराग्राफ्स हैं हिस्ट्री के और मेंटल स्टेट के. उसके बाद 7वें और 8वें मिनट में आपने डिफरेंशियल डायग्नोसिस, पॉइंट्स इन फेवर, पॉइंट्स इन अगेंस्ट, वो बयान कर दिया. 9वें मिनट में आपने सारी उसकी इटियोलॉजी बयान कर दी और 10 मिनट में आपने खत्म कर दिया. ये 10 मिनट का टाइम ड्यूरेशन तो इज एब्सोल्युटली फाइन, आई डोंट हैव डिसएग्रीमेंट्स ऑन इट, बट जो शुरू के 7 मिनट आपने लगा दिए उस पे मुझे डिसएग्रीमेंट है. अगर सपोजली आप इस फ्लो में चलेंगे, एज्यूमिंग कि आपने वो कागज जो हिस्ट्री, मेंटल स्टेट, फिजिकल एग्जामिनेशन, डिफरेंशियल और वो सब्सटेंस अब्यूज, सुसाइडलिटी, होमसाइडलिटी एग्जामिनर के सामने आप कर चुकी हैं, फिर आप अगर 10 मिनट इस पे लगाएंगी तो बेशुमार सवालों की बौछार होगी और वो सवालों के जवाब ऐसे पूछे जाएंगे जहां पे आपके फंसने के चांसेस बहुत ज्यादा होंगे. सो पहली चीज ख्याल रखें कि जब आपने फॉर्मुलेशन प्रेजेंट करनी है तो वो 8 मिनट से ज्यादा ना, 8 मिनट के बाद मैं अपने कॉन्शियस लेवल पे बोर होना शुरू हो जाऊंगा और मैं आपको टोकना शुरू कर दूंगा. और मैं आपको टोकना नहीं चाहता, ठीक है? मैं नहीं चाहता कि आपको मैं बार बार रोकूं. सो मैं हौसले और तसल्ली से आपको सुनना चाहता हूं जो कुछ आपने मेरे साथ 45 मिनट में पहले कर चुके हैं उसको, ठीक है? सो थोड़ा टाइम उसको स्क्वीज करें. जो पहली शुरू के पॉइंट्स हैं, जैसे आपने बात शुरू की कि द पेशेंट आई एम गोइंग टू प्रेजेंट टुडे इज मिस लाइबा हु प्रेजेंटेड विद द हिस्ट्री
which is continuous in nature and insidious in onset for 4 years. And she presented with multiple symptoms, including suspiciousness, paranoia against the family members, gradual decline in the self-care and self-hygiene, and multiple other issues related to her day-to-day activities. My patient on mental state examination significantly presented to me with symptoms more in favor of psychosis. Considering the mental state examination that I have assessed in front of you earlier, my provisional diagnosis includes, number one, after ruling out the substance abuse and general medical condition, I am considering schizophrenia as my first diagnosis on the basis of insidious onset, continuous history for 4 years, paranoid symptoms, loosening of association, or jo bhi positive symptoms aapne bole. However, as patient was not oriented to time, place and person, which could be related to the possibility that patient is admitted and receiving some treatment or could be related to some organic issues that needs to be clarified further. So my diagnosis number one is schizophrenia, second is delirium or general medical condition to be ruled out on investigations and collateral information. My third diagnosis would be, again, considering current situation, I will just maybe think about bipolar. However, the points in favor are not very significant. Although I was not able to assess the etiology, precipitating, predisposing, and maintaining factor, however, on the presentation that I have seen, it appears that she is a female who is in her mid-20s, who has continuous history of 4 years. There are previous trials of medication, aripiprazole, quetiapine, and probably they were, I am assuming that they were given in a proper therapeutic trial dosage. I consider this to be having a resistant schizophrenia. So the maintaining factor could be compliance issue or non-responsive to the treatment. I will consider these factors again and get the collateral information to clarify these issues. Prognosis in this case, short-term prognosis, I'm assuming that patient is hospitalized and she will do good. Long-term prognosis is dependent, jaise aapne bola, wo theek hai. Treatment, I will try to manage her on the basis of biopsychosocial model of healthcare. Biological treatment, I will choose antipsychotic medication. And on this current information, my first option would be, considering resistant schizophrenia, clozapine starting at the dose of 12.5 milligrams per day. If the blood complete test, platelet picture and other investigations are within normal range, and gradually increasing it over the period of few months to 300 to 400 milligrams depending upon the response. And my prognosis hopefully will be good. Other psychological and social management will be continued. Meri presentation is patient ki ye hogi. Aur ye maine ki hai 7 minute mein. So, agar aap is cheez ko consider karein, jo maine pehle aap se baat ki, ke 8 minute ka target rakhein aap apne dimaag mein. Ke aapko ye formulation 8 minute mein present karni. Kyunki examiner ke paas 12 se 15 minute hote hain. 10 कुछ केसेस में 10 मिनट देते हैं, कुछ में वो 15 देते हैं. आई थिंक 15 मिनट का टाइम या आधे घंटे का टाइम पीरियड होता है. सो अगर आप 8-10 मिनट में इसको एक्सप्लेन कर दें, फिर 20 बाकी सारा टाइम आपका वाइवा होगा. अगर आप इसको प्रेजेंट नहीं करेंगे तो अब मेरे सवालात शुरू होते हैं, ठीक है? और एग्जामिनर भी आपसे फिर इसी तरह सवालात पूछेगा. डॉक्टर साहब, पेशेंट को आपने कहा ओरिएंटेड नहीं टाइम, प्लेस और पर्सन में, तो आपने क्या पूछा उससे जिस पे उसको आपको लगा कि वो ओरिएंटेड नहीं है? जी डॉक्टर साहब. सर, शी वाज नॉट ओरिएंटेड इन टाइम ओनली. पर्सन और प्लेस का उनको पता था. मैंने उनसे डेट पूछी थी आज का कौन सी है, तो वो नहीं बता सकी थी. और ये ना मंथ और ईयर भी उन्होंने कहा था 2019.
आपके ख्याल में इसकी रीजन क्या हो सकती? आर यू कंसिडरिंग द डायग्नोसिस ऑफ डिलीरियम और इट इज बिकॉज ऑफ सम अदर सिचुएशन? इट कुड बी बिकॉज ऑफ द साइकोसिस, पेशेंट वॉज नॉट हरसेल्फ. ओके, सो यूजुअल जनरली patient is admitted, she is indoors, not going out of the hospital, probably not going out of the home as well, so restricted, confined, so maybe this thing can happen in those situation as well. Okay, so iska matlab ye ki delirium ka diagnosis aap consideration mein nahi le rahi. Ji sir. Okay, aapne jab physical examination kiya to aapne CNS examination kiya, aapne fundoscopy ki? नहीं सर, उस टाइम नहीं की. अगर आप कंसिडर कर रही हैं डिलीरियम डिसोरिएंटेशन, तो क्या फंडोस्कोपी जरूरी नहीं थी? जी सर. व्हाई यू नेवर डिड इट? मे बी बिकॉज ऑफ लैक ऑफ टाइम. तो फिर मैं ये कहूंगी. क्या कहोगी? बोलो ना, जो कहोगी वो बोलो. मैं ये कहूंगी कि बिकॉज ऑफ इट वॉज इन माई माइंड बट ड्यू टू लैक ऑफ टाइम आई वॉज नॉट एबल टू डू इट बट इट वॉज डेफिनेटली आई शुड हैव डन इट एंड आई विल कंसिडर इट इफ आई गेट मोर टाइम. यहाँ पे जब बैक फुट पे या फ्रंट फुट पे खेलना है तो सही तरह खेलना है, होशियारी से खेलना है, एग्जामिनर को बेवकूफ नहीं बनाना, ठीक है? उधर आपको उस एग्जामिनर को पता है आप मिस कर गई और आपको भी पता है आप मिस कर गई, ठीक है? और वो लैक ऑफ टाइम की वजह से नहीं हुआ मिस, क्योंकि आपने CNS एग्जामिनेशन पूरा किया, आप भूल गई थी. अब उस भूल को कवर करने के लिए क्या बोलना है, वो जुमला बोलो कि मेरी तसल्ली हो जाए. सर, मैं यही कहूंगी कि मे बी आई वॉज एंक्शियस एंड आई इट स्किप्ड माई माइंड एंड इट इज डेफिनेटली अ वेरी इंपॉर्टेंट एरिया. या फिर मैं ये ना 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 एंग्जाइटी का जिक्र नहीं करना, वो सबको पता है सब एंक्शियस होते हैं इम्तिहान में, ये कोई अनयूजुअल बात है, ये नहीं बोलना. कॉजी आई अंडरस्टैंड दैट दिस वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, अनफॉर्चुनेटली आई मिस्ड इट, सो I will try to get back to the patient and get the fundoscopy done and rule out the possibility of some organicity related to it. यहाँ पे आपको अपनी मिस्टेक एडमिट भी करनी है, क्योंकि आपने CNS एग्जामिनेशन किया है, ठीक है, और आपने जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन भी किया है और आपने कोट भी किया है, लेकिन उसके बावजूद आप और फिर डिसोरियंटेशन भी पेशेंट को थी और आपने उसको कोरिलेट नहीं किया, सो आपने एडमिट करनी है अपनी कि आपसे गलती हुई है और इस गलती के बेसिस में ये प्रॉब्लम आपने मिस की है और ये एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है एंड यू विल ट्राई टू कॉम्पनसेट इट. गॉट इट? जी सर. अब ऐसी सिचुएशन में जहां एग्जामिनर को पता चल जाए कि 45 मिनट में ये सारा कुछ करके बैठी है, फिजिकल एग्जामिनेशन भी किया है, CNS एग्जामिनेशन भी किया है, फंडोस्कोपी मिस कर दी क्योंकि डिसोरिएंटेड थी पेशेंट, फिर भी मिस कर ली, तो वहां पे अपनी गलती को एडमिट कर लें, बैक फुट पे आ जाएं, फ्रंट फुट पे ना जाएं, कहें कि जी दिस वाज एन इम्पॉर्टेंट पैरामीटर विच अनफॉर्चुनेटली आई मिस्ड एंड आई हैव टू कॉम्पनसेट दिस, सो बाय गेटिंग द कलेक्टरल इन्फॉर्मेशन इफ आई हैव एनी क्लूज आई विल गो फॉर द फंडोस्कोपिक एग्जामिनेशन अगेन, दिस इज इम्पॉर्टेंट एंड आई मिस्ड इट. ठीक है. अच्छा, अगर मैं कहूं कि ये 25 साल की लड़की है और एंटीसाइकोटिक ट्रीटमेंट भी लेती रही है, डॉक्टर साहब आपने इसको देखा, यू हैव असेस्ड हर, यू हैव सीन दैट शी इज ऑन कोटियापिन एंड एरिप्रोपाज़ोल, प्रोबेबली रिस्पिरिडॉन मस्ट हैव ट्राइड एज वेल, व्हाई यू नेवर मेंशन क्लोज़ापिन? सर, क्लोज़ापिन के साइड इफेक्ट्स बहुत ज्यादा है शायद इसलिए. वैसे तो मैं जब ये लिख रही थी तो मतलब नॉट एग्जामिनर के सामने नहीं, लेकिन मेरे ज़हन में आ रहा था कि मैं एंड पे इसके फॉर्मूलेशन में, लेकिन तो ये कि मैं आ रहा था टेंशन करूं या ना करूं. जब ज़हन में आ रहा था तो बोलो, अपनी इंस्टिंक्ट्स को पॉजिटिवली यूटिलाइज करो. एक पेशेंट तुम्हें नजर आ रही है, फीमेल है, कोटियापिन ट्रायल होगी, एरिप्रोपाज़ोल ट्रायल हो गई,
और प्रॉबेबली रिस्पेरिडॉन भी ट्राई हो चुकी होगी। रिस्पेरिडॉन तो फर्स्ट लाइन में लोग दे देते हैं, सबसे पहले दे देते हैं बोलोक्लॉजपीन, क्योंकि ये रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया की कैटेगरी में फॉल कर रही है। आपके बचत के चांसेस बहुत ज्यादा हैं अगर आप क्लोजापिन बोल देंगे, नहीं बोलेंगे तो फंसने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। जब आप बोलेंगे कि जी इस पेशेंट में ये तीन एंटीसाइकोटिक के ट्रायल प्रॉबेबली हो चुके हैं एंड आई विल गो फॉर क्लोजापिन, तो आपका सारा के सारा वाइवा क्लोजापिन पे आ जाएगा। क्लोजापिन क्यों दी जाती है, रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया की डेफिनेशन क्या है, एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स कौन कौन सी हैं, रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया में जब हम क्लोजापिन देते हैं किस डोज से स्टार्ट करते हैं, किस डोज पे लेके जाते हैं, क्लोजापिन के प्रोबेबली पोटेंशियली साइड इफेक्ट्स क्या है, सीबीसी क्यों करवाते हैं, क्लोजरल मॉनिटरिंग सिस्टम क्या है, सारा वाइवा इस पे आ जाएगा। इनमें से कोई सवाल ऐसा है जो आपको ना आता हो? नहीं सर, ये सारे आते हैं। फिर आंदे ने तो फिर बोलना यार, एग्जामिनर को उस तरफ लेके जाओ जो तुम्हें चीज आती है, और जो चीज तुम्हें आती है उस पर कॉन्फिडेंट होके बोलो, एम्बिवेलेंट मत हो, हेजिटेट मत करो। अब अगेन आई नो दैट यू नो एंड यू नो दैट यू नो, हाउ कैन एग्जामिनर नो दैट यू नो अनलेस और अंटिल यू से इट। जी सर। तो फिर कौन बोलेगा? तुम्हें क्लोजापिन का भी पता है, क्लोजापिन कैसे बढ़ाते हैं, क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, किस तरह मॉनिटर करते हैं, क्या पोटेंशियली हो सकता है क्लोजापिन से, फीमेल पेशेंट है क्या हो सकता है। क्लोजापिन इज अ गुड ड्रग, इट शुड बी गिवन इन अ रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया। व्हाई यू वांट टू ट्राई अ फोर्थ एंटीसाइकोटिक? इफ थ्री हैव बीन ट्राइड एंड आई एम अज्यूमिंग इन अ थेरेप्यूटिक डोजेज, व्हाई नॉट क्लोजापिन, और आप पास हो जाएंगी। लेकिन अगर आप क्लोजापिन नहीं बोलेंगी तो एग्जामिनर ने आपके साथ ऐसी करनी है कि फिर आप गुजर जाएंगे। सो जो इंट्यूशन इधर आ रही थी ना तैयार करते हुए, उसको यूटिलाइज करो, उसको बैकवर्ड ना फेंक दो। नहीं, अगेन देखो, FCPS में तीन चीजें एक्सपेक्ट की जाती हैं। एक, आपका नॉलेज आम एवरेज बंदे से ज्यादा होगा, क्योंकि आप स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं साइकाइट्री में, पहली चीज। सेकंड, आप कॉन्फिडेंट होंगे और सेफ्टी को मद्देनजर रखेंगे। थर्ड, आप हर चीज की जस्टिफिकेशन के साथ बात करेंगे, और आपके पास जस्टिफिकेशन एग्जिस्ट कर रही है। स्किज़ोफ्रेनिया का डायग्नोसिस बनाया आपने, दो एंटीसाइकोटिक्स के बारे में आपको पता है, पॉसिबिलिटी यही है कि तीसरी भी ट्राई हुई होगी, रिस्पेरिडॉन या कोई और अब ये पेशेंट रेजिस्टेंट स्किज़ोफ्रेनिया लेबल है, उसकी डेफिनेशन, उसका ट्रीटमेंट सारा आपको पता है, और आप बोलें और आप पास हो जाएंगे, और आपके आराम से एग्जामिनर के साथ 10-15 मिनट गुजर जाएंगे। वो सवाल पूछता जाएगा क्लोजापिन से रिलेटेड, आप जवाब देती जाएंगी, आपको आता है, आप पास हो जाएंगी। आप नहीं बोलेंगी, आप फंसेंगी, कॉन्ट्राडिक्शन होगी, रह जाएंगी, रुकना नहीं है। और सर, जैसे आपने जैसे फॉर्मुलेशन आपने फॉर्मुलेट किया ना, कि आपने सारी हिस्ट्री को जैसे 2-3 लाइनों में सिर्फ बोल दिया, तो हम जो फॉर्मुलेशन का पैटर्न सीखते रहते हैं उसमें हम यही देखते हैं कि आपने ये सारी चीजें ऐसे मैनेज कर, मतलब हर चीज जो आपने पूछी है वो उसमें मेंशन कर दिया। देख मेरी बात सुन, 45 मिनट में तेरे सर पे बैठा हुआ हूँ, ठीक है? हम ये भूल जाते हैं ना बात बार बार कि जो हम वार्ड में कर रहे हैं और जो एग्जाम में एक्चुअली हो रहा है उसमें फर्क है। वार्ड में आपका प्रोफेसर आपके सर के ऊपर 45 मिनट नहीं बैठा होता आपको असेस करने के लिए। वार्ड में प्रेजेंटेशन हो रही होती है जब मरीज वार्ड के अंदर होता है और आप प्रोफेसर साहब के सामने खड़े होकर प्रेजेंट कर रहे होते हैं। यहां सिचुएशन डिफरेंट है। एग्जाम में एग्जामिनर आपके सर के ऊपर बैठा हुआ है, 45 मिनट उसको आपको देख रहा है और आपको करते हुए देख रहा है, आप कैसे बोल रहे हैं, कैसे बात कर रहे हैं, कैसे मेंटल स्टेट कर रहे हैं, कैसे फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हैं। फिर मुझे क्या जरूरत है वो सारी चीजें दोहराने की? कोई फायदा होगा दोहराने का?
फिर ये ज्यादा बल्कि आसान हो जाता केस में, बल्कि मेरा ज्यादा फोकस उसको ही तो समराइज बच्चे करने और उस पे करने में लग गया, और मेरी मैनेजमेंट और वो चीजें इसलिए भी मिस हो गई बाद में। बच्चे यही तो मैं दस रही हूं, आई एम रिपीटेडली टेलिंग ऑल ऑफ यू दैट दिस इज व्हाट यू शुड बी डूइंग। डोंट कॉम्प्लिकेट, मेक इट सिंपल, मेक इट इजी, मेक इट स्ट्रेट फॉरवर्ड। एंड आई नो यू नो, बट अनलेस और अंटिल यू विल प्रूव इट इन द एग्जाम दैट यू नो, यू कैन नॉट पास। सो यू हैव टू प्रूव इट इन द एग्जामिनेशन दैट यू नो। अब इतने से टाइम में मैंने तो असेस करना है कि ये कैंडिडेट इस काबिल है कि पास हो कि ना हो। तो जब तुम मुझे साबित नहीं करोगी तो मैं कैसे पास करूंगा। सो आपने 45 मिनट, एग्जामिनर आपके सर पे बैठा हुआ था 45 मिनट, कभी वो इधर देख रहा था, कभी वो फोन को देख रहा था, कभी वो आपको सुन रहा था, लेकिन बैठा हुआ तो था वो आपके सर पे। हाँ ये तो जी एग्जाम का फॉर्मेट है। आप यूके का एग्जाम दें, यूएस का एग्जाम दें, लॉन्ग केस जहां पे भी होगा एग्जामिनर आपके सरों पे होगा। या वो यहां पे ये यह होता है कि एग्जामिनर जो है वो एक डार्क शीशे के पीछे बैठा हुआ आपको देख रहा होता है, ठीक है, और पाकिस्तान में वो आपके साथ बैठा होता है आपके सर पे। तो फिर क्या जरूरत है आपको वो सारी चीजें रिपीट करने की जो आप कर चुके हो। वो तो सारी चीजें आप कर चुके हो, आपको पता आप कर चुके हो, एग्जामिनर को भी पता है कि आपने किया है। जो जो चीज आपने मिस की होगी ना एग्जामिनर ने, वो ही लिखना है। जैसे मैं लिख रहा हूं वही चीजें एग्जामिनर ने लिखी होंगी आपके पास, कि आपने सुसाइडलिटी नहीं पूछी थी डॉक्टर साहब, आपने होमिसाइडलिटी नहीं पूछी थी डॉक्टर साहब, आपने जनरल मेडिकल कंडीशन नहीं रूल आउट की थी डॉक्टर साहब, आपने सब्सटेंस अब्यूज रूल आउट नहीं किया था। अगर आपने नहीं पूछा होगा तो वो पूछेगा। इसलिए मैंने शुरू में आपको कहा कि वो कागज का टुकड़ा जो इम्तिहान में कमरे में घुसते साथ ही आप लिखेंगे वो आपकी बूटी है, और वो उस पर आपको कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि वो आप वहां बैठ के लिख रहे हैं अपने दिमाग से, ताकि आप मिस ना कर जाएं। डीमोग्राफिक्स, प्रेजेंटिंग कंप्लेंट, HOPI, पास्ट हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री, पर्सनल हिस्ट्री, प्रीमॉर्बिड पर्सनैलिटी, फोरेंसिक हिस्ट्री और मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन, फिजिकल एग्जामिनेशन, इस तरफ सुसाइडलिटी, होमिसाइडलिटी, जनरल मेडिकल कंडीशन, सब्सटेंस अब्यूज, ये चार चीजें पूछनी पूछनी है। ये जो 6 7 8 पैरामीटर्स हैं इनको इम्तिहान में लेके चलना है। पीछे कागज के फॉर्मुलेशन लिख लो, या नहीं भी लिखनी फॉर्मुलेशन उस वक्त कोई बात नहीं, अगर बेल बज जाती है और एग्जामिनर आपके सर पे आके खड़ा हो जाता है तो फॉर्मुलेशन वाला जो पॉइंट्स हैं वो, जब 15 मिनट की ब्रेक मिलेगी आपको सीक्वेंस बनाने की, उस वक्त लिख लेना। उस वक्त लिख के और अपने दिमाग में फॉर्मुलेट कर लेना कि आपने क्या बोलना है, ताकि आप कोई चीज मिस ना करें। बस कीप इट सिंपल, कीप इट स्ट्रेट, एंड मेक श्योर दैट यू आर एबल टू कन्वे दैट यू नो अबाउट क्लोजपिन। अब मैं क्लोजपिन के सवाल पूछता हूं, मुझे जवाब दो। क्लोजपिन की एवरेज डोज क्या है, थेरापेटिक डोज, चलो डोज रेंज क्या है? सर 100 मिलीग्राम से 300 to 400 एवरेज है, लेकिन अप टू 800 900 मिलीग्राम्स तक दे सकते हैं। अप टू 1200 भी जा सकते हैं इन सर्टन सिचुएशन, यस, बट 800 मिलीग्राम्स। मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट ऑफ क्लोजेपीन, जो मोस्ट कॉमन है या मोस्ट लीथल में एग्रैनुलोसाइटोसिस है, मैं मोस्ट लीथल नहीं कॉमन पूछ रहा, मैंने सिडेशन पूछा है। है, सवाल सुनो और उसका जवाब दो। मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट ऑफ क्लोजेपीन, सिडेशन सेडेशन। और शाबाश। अब ये मुश्किल काम बात है, बताओ। नहीं सर, क्लोजअपिन तो मुझे आती ही होगी ना। ये तुम्हें नहीं, जितने भी FCPS में इम्तिहान में हाँ अपियर हुए हैं सबको आती है बात, सिर्फ आपको हाजिर दिमागी की है, गुवाचना नहीं आएगा, हाजिर दिमाग होना है। हाजिर दिमाग होगे तो पास होगे, गुवाचे होगे तो पास नहीं होगे। जब शुरू किया था ना आपने प्रेजेंट करना, लग रहा था जैसे कहां पर रहे हो, क्या जरूरत है, सब कुछ आता है, सब कुछ किया है, सब कुछ बोला है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, कोई आसमान नहीं टूट रहा। बी कॉन्फिडेंट। ठीक है सबसे लीथल साइड इफेक्ट क्लोजपीन का क्या है, तो एग्रैनुलोसाइटोसिस। क्या हो सकता है, उसको बोलते हैं सडन कार्डियक डेथ, सडन डेथ सिंड्रोम। सुना जी सर, क्या होता है सडन डेथ सिंड्रोम? सर उसमें विद इन वन
आवर जो है बंद की सिम्टम से डेथ हो जाती है। हाँ, उसमें ये कि एंटीसाइकोटिक्स तमाम का ये अनफॉर्चुनेटली साइड इफेक्ट है कि एंटीसाइकोटिक देने में कि कुछ पेशेंट्स एकदम सडनली उनकी डेथ हो जाती है बिकॉज ऑफ मल्टीपल रीजंस, ठीक है। सो दैट इज द मोस्ट लीथल, अदरवाइज एग्रैनुलोसाइटोसिस है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, क्या वो प्लेटलेट कम होते हैं तो क्या बोलते हैं उसको, ये थ्रोम्बोसाइटोपेनिया ही थ्रोम्बोसाइटोपेनिया है। सो ये कॉमन साइड इफेक्ट, ये साइड इफेक्ट जो हमने मॉनिटर करने हैं वो लीथल साइड इफेक्ट हैं। कॉमन साइड इफेक्ट सेडेशन है, सेडेशन है, पोस्चरल हाइपोटेंशन है, हाइपोथर्मिया है, वीकनेस है, लथार्जी है, स्लोनेस है, डायरिया है, नॉजिया है, ये कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, ठीक है। वो साइड इफेक्ट्स जो स्पेसिफिक हैं उसमें एग्रैनुलोसाइटोसिस और थ्रोम्बोसाइटोपेनिया है, और वो सिम्टम जो बहुत लीथल हो सकते हैं उसमें सडन कार्डिक डेथ, सडन डेथ सिंड्रोम, एंड यू नो ऑल ऑफ दिस, सो वहां कोई मसला नहीं होगा। आई एम श्योर कि कोई मसला नहीं होगा, लेकिन मसला होगा आपके बोलने पे जरा मजबूती से, लूज नहीं करना कॉन्फिडेंस, पक्का होके बोलना है जो बोल रही है, आता सब कुछ है, और टाइम मैनेजमेंट, बार बार इस चीज पे बोल रहा हूं, टाइम मैनेजमेंट जरूरी है। वो पर्ची जो पहले लिख के इम्तिहान में अपने हाथ में पकड़ोगी, जिसमें ये सारी चीजें पूरी करोगी, मेक श्योर के वो 45 मिनट में पूरी हो जाए, और फिर फॉर्मुलेशन जो है वो 15 मिनट में लिखी जाए, और फिर उसके बाद 15 मिनट से 20 मिनट में एग्जामिनर के साथ काम पूरा हो जाए। डेढ़ घंटे का टोटल टाइम पीरियड है, और डेढ़ घंटा इस तरह आपने डिवाइड कर देना। जी सर, फिर बात करूं, इम्तिहान में एग्जामिनर आपके सर पे 45 मिनट खड़ा हुआ देख रहा होता है, इसलिए कोई ऐसी बात जो बाद में मैं इसलिए कहता हूं ना, फॉर्मूला हिस्ट्री समरी ना प्रेजेंट करें, इसलिए प्रेजेंट ना करें, खुद सोचो एज अ ह्यूमन, तुम सोचो, तुम मेरी जगह पे एग्जामिनर बन जाओ, मैं तुम्हारे साथ सामने एक ही बात तीन दफा करूं, तुम्हें गुस्सा चढ़ेगा नहीं चढ़ेगा? एग्जामिनर को गुस्सा क्यों चढ़ेगा? एग्जामिनर बोर क्यों नहीं होगा? वो भी इंसान है। अब आप एक दफा पहले 45 मिनट में वो सवाल पूछ लेती हैं, फिर आप दूसरी दफा वही सवालों के जवाब मुझे समराइजेशन में देती हैं, और तीसरी दफा मैं जब आपसे सवाल पूछता हूँ तो आप वही जवाब मुझे फिर दे देती हैं, तो तीन दफा जब एक ही बार पढ़ेंगे तो तीसरी दफा मुझे गुस्सा चढ़ जाएगा, मैं कहीं ये बकवास कर रहा है ये कैंडिडेट, उड़ाओ उसको, पीछे करो, डोंट गो फॉर इट। So examiners are the human beings, right? And you have to tackle them properly. Make sure that they don't lose interest in you. Make sure that they are with you all the time. जब आवाज आ रही का इजहार कैंडिडेट कर रहा होगा ना, वो ऐसे ही था, हो गया, ठीक है, देख लेते हैं, what is this? No, I don't want that. I want an active, sharp, intelligent candidate. FCPS psychiatrist who is able to interact with me as a psychiatrist. मेरे कुछ साथी है ना, पाकिस्तानी साथी जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, वो कुछ साथी बहुत अच्छे हैं, वो ऐसे हैं कि उनके साथ मैं एकेडमिक डिस्कशन अगर करूँ तो मुझे मजा आएगा, ठीक है। कुछ साथी ऐसे भी हैं जिनके साथ मुझे एकेडमिक डिस्कशन करने का मजा नहीं आता, ठीक है, वो लेवल टू लेवल फर्क होता है, ठीक है, आप किसके साथ क्लिक करते हैं। एग्जाम में आपको हर हाल में एग्जामिनर के साथ क्लिक करना है। जी सर, बस ये ध्यान में रखना, एक्टिव होके, चुस्त होके, ओके। कुछ हाथ रेज हो रहे थे कुछ लोगों के, एक कामरान साहब बात ने हाथ खड़ा किया, कामरान तो सवाल क्यों पूछता यार अच्छा ये तो कैंडिडेट से पूछ रहा था, ओके। और जुबैर साहब ने कहा लो वॉल्यूम है, लो वॉल्यूम आई डोंट नो, एक नासिम सर मैं, उन्होंने ओके हाँ बोलो कामरान सर, मैं ये कह रहा था कि वो जो 45 मिनट जिसमें आपको एग्जामिनर ऑब्जर्व कर रहा है, उस उन 45 मिनट में भी एग्जामिनर को बोर ना होने दें, तो जिस तरह जो आपकी ऑस्की स्किल्स हैं
जो आपके क्वेश्चनिंग स्टाइल है, डिटेक्टिव स्टाइल के, जिस तरह से आपने डायग्नोस्टिक अप्रोच वहां पे भी उसको कायम रखे, ताकि एग्जामिनर को पता चले कि यू आर ट्राइंग टू डायग्नोज समथिंग एंड यू आर ट्राइंग टू फाइंड सम एटियोलॉजी ड्यूरिंग दोस 45 मिनट्स एज वेल। अगर दैट्स वो आपके पास चिट है ना और आप सवाल सीक्वेंस में चलते जा रहे हैं, पास्ट हिस्ट्री कवर कर रहे हैं, पर्सनल हिस्ट्री कवर कर रहे हैं, फोरेंसिक हिस्ट्री कवर कर रहे हैं, सुसाइडलिटी पूछ रहे हैं, तो एग्जामिनर आप एग्जामिनर भी होशियार रहेगा कि चीजें कवर हो रही हैं, मैं कुछ ना मिस कर जाऊं। बिल्कुल सर। लेकिन अगर आपके पास वो आप स्लिप मिस कर रहे हैं, आपने हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट इलनेस ले ली और उसके बाद उसमें आपने कोई सवाल जनरल मेडिकल कंडीशन का नहीं पूछा, या सुसाइडलिटी का नहीं पूछा, या होमिसाइडलिटी का नहीं पूछा, या सब्सटेंस अब्यूज नहीं रूल आउट किए, तो एग्जामिनर उधर से ही तंग पड़ना शुरू हो जाएगा, यार ये तो स्किप कर रहा है चीजें, मिस कर रहा है चीजें, भूल रहा है चीजें, तो उसका भी इंटरेस्ट लूज हो जाएगा। बिल्कुल। सो जब एग्जामिनर का इंटरेस्ट लूज होगा तो वो फिर आपको बाद में भी तंग करेगा, फिर वो आपसे सवाल भी ओके ओके पूछेगा। Exactly, sir. That's what I wanted to say. Good. Anybody else wanted to ask a question? Tamina? Allah kare ki mujhe is week mein ek din aur time mil gaya. Aaj kya date ho gayi hai? Aaj 15 January. Aap logon ka kab hai exam? Sir, 26 ko. So, abhi 10 din hai. अगर दिल माने तो एक दफा और कर लेना इम्तिहान से पहले, लेकिन आखिरी 6 से 7 दिनों में किसी के भी सामने प्रेजेंट करना छोड़ देना। जी, तो आखिरी 5-6 दिन जो हैं 19-20 तारीख से लेके एग्जाम डे तक प्रेजेंटेशन किसी के आगे ना करना, सिर्फ अपने आप पे फोकस करना, अपने आप को रिलैक्स कैसे करना है, अपने को कंफर्टेबल कैसे करना है, आपने अपनी स्पीच को रेगुलेट कैसे करना है, अपने कॉन्फिडेंट कैसे रखना है, अपने आप को कॉन्फिडेंट रहना है, जैसे आम रूटीन में कॉन्फिडेंटली बोलते हैं, और नहीं कॉन्फिडेंट लेता जा रखा जाए तो एंटी डिप्रेसेंट खा लो ताकि थोड़े से एक्टिवेट हो जाओ। सॉरी। ओके, गो अहेड, हु इज द नेक्स्ट प्रेजेंटर? सर, डॉक्टर फजलुल्लाह जी। फजल भाई, एक डॉक्टर नसीम के नासिम, उन्होंने भी करना था यार प्रेजेंट। सो फजल पहले उनसे पूछ लें, वो हैं यहाँ पे नासिम? जी सर। ओके जी नासिर, फजल नासिर को पहले कर लें तो फिर तुम्हारे करते हैं। बिल्कुल, गो अहेड नासिर साहब, शुरू हो जाएं, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। Mr. XYZ is 22 years old, male, unmarried, FA student. He is brought by his father. He was admitted with the complaint that he has lost his some part of brain, which were come out through his mouth in pieces. After the he has this complaint for last 2 years, which was precipitated by the road traffic accident. And he wants that he will operate to replace his brain. That was treated with suspicious ideas and low mood. He took medication with poor compliance, and the record was unavailable. He has no history of any substance abuse nor predominant personality traits. On physical examination, his vitals were stable. A systemic and neurological examination was unremarkable. On mental state examination, a stated age man of average height and built, properly groomed, rapport was established. He was mild agitated during the interview. Speech was coherent. Mood was incongruent, yet subjectively low and objectively irritable. There was no suicidal or homicidal ideation or intention at the time of interview. He has prescriptive delusion, bizarre delusion, and thought insertions. Hallucinations was not identified, having no insight of his illness. My duty on the basis of the above data and history was schizophrenia, delusional disorder, organic delusional schizophrenic-like disorder, and OCD. But before I go to my provisional diagnosis, I have some
I would like to evaluate the RTA further, to evaluate through physical and psychological assessment. So the current, on the current data and the mental state on axis one, my provisional diagnosis is schizophrenia. Finds in the paper is that he has lost his functionality onset, age of the onset. It was a continuous illness. He does not touch the baseline. There was thought insertion, bizarre delusions, and duration is almost 2 years, and no sight in sight of illness. On axis two, his functionality was disturbed in terms of his relationship with the family members, and he had left studies. On axis three, the perpetuating factor was a road traffic accident. Perpetuating factor was poor compliance. Patients strongly believe that medication is not the solution. Surgery is the solution, so put my brain back. Predisposing factor was not identified. Management plan, I will admit the patient. I will assess through biopsychosocial module. I will do biological CBC, liver function test, urea and creatinine, blood sugar and lipids. I will go for ECG and MRI brain. Psychologically, I will apply the PANS scale, and socially, I will take collateral history. After establishing my diagnosis, I will treat him on biopsychosocial module. Biologically, I will suggest the SGS, second generation antipsychotic. I will start risperidone, 2 mg, slowly taper according to tolerability and the response up to the maximum licensed dose. As I will take lysine from the neurological and the medical department, as his history of I will start risperidone 2 mg, slowly taper according to tolerability and the response up to maximum licensed dose. I will take lysine from the neurological department, as he has history of RTA. As the patient has history of poor compliance, I will switch to long-acting injection on discharge. Psychologically, I will educate the patient and family regarding the illness and its treatment prognosis. I shall suggest CBT, social skill training, anger management. Prognosis in this case, the short-term prognosis is good, as he is admitted, he is taking medication, he is in the safe environment. While the long-term, and also he has having good social support. While the long-term prognosis is unfavorable due to the early age of onset, no insight of illness, he is single, male, and he has history of trauma. Yes. Perfect. 7 minutes. Very good. This is an excellent timing. Lekin isme doctor sahab sawal bahut aayenge aapko. Aur ye formulation ne, although your formulation was fine, there is nothing wrong with it. But jo sawal expectedly is formulation ke basis pe aapse examiner pooch sakta hai, wo sawal bol raha hu. Ek aapne bizarre delusion bole, bizarre delusion aur nihilistic delusion mein kya fark hai? क्या इसको निहलिस्टिक डिलूजन है कि बिजार डिलूजन है? उसने कहा मेरा ब्रेन रिप्लेस कर दें. क्या ये बिजार डिलूजन निहलिस्टिक डिलूजन के अलावा कोई और डिलूजन भी हो सकता है? फिर आपने बात की कि उसको रेट रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ और उसको आपने रूल आउट करना है पॉसिबिलिटी न्यूरोलॉजिस्ट के साथ ओपिनियन लेके. तो क्या कोई सॉफ्ट न्यूरोलॉजिकल साइन है? क्या कोई और न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट है? अगर आपके एग्जामिनेशन पे कोई न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट नहीं है और आप सीटी भी उसका करवा रहे हैं, फिर न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाने की क्या जरूरत है? और अगर न्यूरोलॉजिस्ट ने देख भी लिया तो वो क्या करेगा? सो ये बेशुमार सवाल पूछे जा सकते हैं. बट ओवरऑल योर प्रेजेंटेशन वॉज फाइन, योर डायग्नोसिस वॉज ओके, एंड योर मैनेजमेंट प्लान वॉज फाइन एज वेल. लेकिन इस फॉर्मुलेशन पे सवाल बहुत आएंगे, सो इन सवालों के लिए तैयार रहना. लाइक एक सवाल इसी से रिलेटेड पूछूं कि वो कहता है कि मेरा दिमाग नहीं है, और मैंने जैसे कहा कि वो निहिलिज्म और बिजार के दरमियान जी डॉक्टर थोड़ा है थोड़ा
हाँ बोलो क्या कह रहे हो, जब थोड़ा सा दोबारा बोलो। सॉरी आपकी आवाज गायब हो गई। ओके एनीवेज, सो ये अच्छी फॉर्मुलेशन है, टाइमली फॉर्मुलेशन है, इसमें एक्सप्लेनेशंस ठीक हैं, जनरली इट्स ओके। सो इस फॉर्मुलेशन में जनरली कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट? ओके फजल आपकी फॉर्मुलेशन की बारी। यू पीपल आर गुड एंड आई एम श्योर यू पीपल आर इम्प्रूविंग सो वेल कि आप लोग सारे पास हो जाओगे इंशाल्लाह। हाँ बोलो फजल। सर मेरे वो सिग्नल लॉस्ट हो गए थे अभी तुम्हारा। कोई बात नहीं, वो आपकी बात नहीं ठीक। मैंने ना सर आपको सिर्फ एक ही बात कही, ये फॉर्मुलेशन ठीक थी, इसमें कोई मसला नहीं था, लेकिन डिस्कशन में आपसे डिल्यूजन्स के ऊपर, साइकोसिस के ऊपर, ट्रीटमेंट के ऊपर, प्रोग्नोसिस के ऊपर सवाल आएंगे। And I'm sure you will be able to handle those questions. वो पूछेंगे nihilistic delusion और bizarre delusion में क्या फर्क है, आपने bizarre delusion क्यों बोला, ये nihilistic delusion क्यों नहीं हो सकता, या मुख्तलिफ delusions में क्या फर्क है, आपने ये क्यों बोला, वो क्यों बोला, क्योंकि अगेन बात फिर वही है, वो examiner आपको examine assess करते हुए देख रहा होगा। So आप जब delusions पूछ रहे थे patient से तो उसने वो भी देखे होंगे। So, हो सकता है उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आए कि ये डिल्यूजन बिजार डिल्यूजन नहीं है, या ये डिल्यूजन कोई और डिल्यूजन है। सो बरा उसके लिए थोड़ा सा मेंटली तैयार है ना, अदरवाइज थिंग्स वर ओके। ठीक है जी फजल। कर रहे हो प्रेजेंट? बोलो irritability, grandiosity and over talkativeness from past last 2 months. Regarding to patient, he is a known case of bipolar affective disorder from last 2 years. Current episode begin 2 months back after he quitted the medicine. These symptoms begin gradual in onset, continuous and increasing in severity, associated with suspicious behavior, decreased need for sleep and expensive behavior. These symptoms are relieved by medicine, no suicidal or homicidal behavior, oral intake and weight has not been affected, functionality is impaired, previously treated by psychiatrist and has improved with medicines. Details are not remembered. No ECT, no IMDP. Appearance and behavior. Middle age of average height and build. Seated on chair comfortably in cultural dressing. Is unkempt, unhygienic. Has no tattoo mark, scar mark or IV cannula. Patient has established rapport and maintaining eye contact. General physical examination and vitals were not significant. Systemic examination not done. Mood is irritable, both subjective and objective. Speech is pressured, irrelevant, and flight of ideas are present. Perceptual disturbance, tactile hallucinations present. Thought disorder, delusion of grandiosity, persecutory, and delusion of reference are present. Cognition is impaired due to sedation of benzodiazepine. Insight is absent. According to ICD-10 multi-axial system, axis 1, my provisional diagnosis, bipolar affective disorder, currently mania with psychosis, schizophrenia, organic brain syndrome. Axis 2, functionality is impaired. Axis 3, predisposing factors. Early childhood adversities, separation from parent, family history of same illness of sister. Precipitating factors, stress in family, unemployment, non-compliance of medicine and lack of non-compliance of medicine and high expressed emotion. Predisposing factors, family history, unemployment, non-compliance of medicine and high expressed emotion. Management will be based on the biopsychosocial model, biologic
basically CBC, serum glucose, serum electrolytes, and as well as ECG will be done, if need, and MRI will also be done. Psychologically, I will go for Young Mania Rating Scale, PPRS, and positive and negative symptom scale to rule out schizophrenia. Social investigation will include collateral history from family and GAF, general assessment of function from. Management will be based on biopsychosocial model. Biologically, I will start antipsychotics, and socially, I will advise him about the interpersonal social rhythm, interpersonal social rhythm therapy, and identification and evidence of trigger for relapse, and identification of early subjective signs of relapse. And I will educate him about the importance of drugs and severity of the side effects. ओके okay. ये तो कमाल ही हो गया, आपने तो चार मिनट में खत्म कर दी डॉक्टर साहब, इतनी तेज नहीं जाना। आई एम सॉरी टू से बट इतनी भी स्पीड नहीं दिखानी, क्योंकि अगर इतनी जल्दी खत्म कर दी ना तो फिर सवालात बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे एग्जामिनर के। सो थोड़ा सा तसल्ली से 8 मिनट लगाने हैं, 8 से 10 मिनट लगाने हैं, इतनी स्पीड में कवर नहीं करना, थोड़ा स्लो डाउन करो। सारा कुछ ठीक है, बोल ठीक रहे हो, जो उसमें कंटेंट है वो ओके है, लेकिन इतना तेज नहीं जाना। अगर इतनी तेज जाओगे तो एग्जामिनर के पास बेशुमार वक्त आ जाएगा हाथ में, और बात वही है क्योंकि वो 45 मिनट आपके सर पे बैठा हुआ था, तो उसने आपके मरीज से रिलेटेड फिर वो सवाल पूछने हैं कि आपने फंस जाना। जैसे मैंने पहले बात की और मैं बार बार एक ही बात करता हूँ, आप लोगों को ये अंडरस्टैंड करना है कि एग्जामिनर आपके सर पे 45 मिनट बैठा हुआ देख रहा है कि आप क्या बोल रहे हैं, और अगर आप भी मुझे खड़े होकर असेस करना शुरू कर दें 45 मिनट पौना घंटा, तो आप मेरे अंदर बिजली निकाल देंगे कि जी आपने ये क्यों पूछा, आपने ये क्यों बात की, आपने इस तरह क्यों बोला, आपने इस तरह क्यों बोला। इतना वक्त नहीं देना एग्जामिनर को। सो थोड़ा सा फजल हौसले से चलना है, 8 मिनट, 8 से 10 मिनट, अनलेस और अंटिल एग्जामिनर तुम्हें खुद रोके 8 से 10 मिनट। 8 से 10 मिनट इज एब्सोल्युटली परफेक्ट टाइम, जल्दी भी मुश्किल, देर भी मुश्किल, अप्रोप्रिएट, ठीक है। दूसरी चीज ये कि जब मैं थोड़ा सा इसको समाप्त इस तरह करूं कि जो सवालात इस केस के बारे में हो सकते हैं वो कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं। सो अगर आप जल्दी खत्म कर दोगे तो वो कॉम्प्लिकेट हो जाएंगे, फिर बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, उससे उसकी ट्रीटमेंट स्ट्रेटजीज, मूड स्टेबलाइजर कौन कौन से हैं, नए मूड स्टेबलर कौन से हैं, पुराने कौन से हैं, लिथियम को कितना पड़ा हुआ है, लिथियम के बारे में क्या जानते हो, कितनी लिथियम देते हो, किस डोज में देते हो, लिथियम देनी चाहिए यंगस्टर्स को कि नहीं देनी चाहिए, फिर वो सारा वाइवा उसके ऊपर चला जाएगा। सो टाइम 8 से 10 मिनट देने हैं फॉर्मुलेशन, आराम से सुनाना है, जल्दी नहीं डालना, ठीक है। वाइवा यही होगा, बाइपोलर डिसऑर्डर का पेशेंट बोला आपने, उसमें इलेशन ऑफ मूड कैसी थी, यंग रेटिंग मेनिया रेटिंग स्केल क्या होता है, उसमें स्कोरिंग पॉइंट्स क्या होते हैं, मूड स्टेबलाइजर क्या होते हैं, सारा वाइवा इसी किस्म का होगा। लेकिन 8 मिनट लगाने, 4 मिनट नहीं खत्म, ठीक है जी। बिल्कुल, आई विश ऑल ऑफ यू बेस्ट ऑफ लक। मेरा जहां तक फीलिंग है अभी तक जितने केसेस मैंने सुने आप लोगों के, आप लोगों की तैयारी ठीक है, अगले एक हफ्ते में कोशिश करो अपनी टाइम मैनेजमेंट को प्रॉपर करो, आदत बनाओ कि पेशेंट के साथ बैठना है तो एक छोटी सी स्लिप पे सारी हिस्ट्री की जो हेडिंग्स मैंने बोली बार बार वो लिख लो, फॉर्मुलेशन के टाइम पे फॉर्मुलेशन की हेडिंग्स आपने लिखी हुई हों, कोई चीज मिस ना हो, रिलैक्स होके बोलो,
कॉन्फिडेंटली बोलो, आप लोगों को सब कुछ आता है, मसला सिर्फ एक्सप्रेशन का है, एक्सप्रेशन ठीक करना है, रिलैक्स होके कॉन्फिडेंट होके, ठीक है, और इंशाल्लाह सबका इम्तिहान पास हो जाएगा। अगर टाइम मिल गया तो हम वेंसडे को एक दफा बैठ जाएंगे, वेंसडे के बाद एग्जाम तक किसी के सामने प्रेजेंट ना करना, अपनी एंग्जायटी कंट्रोल करो, एग्जामिनर्स को आखिरी 5-6 दिनों में फेस करना छोड़ दो, क्रिटिसिज्म लेना छोड़ दो, ठीक है जी। बेस्ट ऑफ लक ऑल ऑफ यू, सी यू इंशाल्लाह। अच्छी खबर सुना देना, करीब कैंडिडेट। सॉरी मुझे नहीं आवाज आई, क्या बोला? आप कुछ कह रहे हो? चलो, थैंक यू सर। ओके, अल्लाह हाफिज़।